चल भाई, चल जा यार। कुछ भी करके यहाँ से इसको लेके निकलते हैं। अपना काम बनता बस, फिर और कुछ नहीं चाहिए अपने को। पीछे का शीशा भी देखो कितना खराब तरीके से टूट चुका है। कंडीशन देखो, बहुत खराब कंडीशन हो चुकी है। फोर्ड की मस्टैंग है ये। अगर आपको भी इसी तरह के गेम्स को अपने मोबाइल में खेलना है तो आज मैं पूरा प्रोसेस बताता हूँ कि कैसे खेले। उसके लिए आपको मेरी प्रोफाइल में जाना है, वहाँ आपको ये वेबसाइट में जाना है, वहाँ आपको ढेर सारे गेम्स मिलेंगे। जो भी आपको पसंद आए वो खेल लीजिएगा। धन्यवाद।